देखो भाई अपने द्वारा आज जो एक MI का सेट है, बिल्कुल ब्रेक हो रहा है। आगे तय पीछे तो ढक्कन है ही नहीं भाई। नया मॉडल है MI का, ये 3 न्यू। देखो कंडीशन देखो इसकी, बिल्कुल ब्रेक हो रहा है भाई। अगर आपके पास भी इस समस्या में कोई फ़ोन है, टूटा फूटा फ़ोन है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अमन मोबाइल स्पेयर पार्ट पर विजिट कर सको, पर विजिट करो और आप भी अपना फ़ोन ऐसे ही चमचमाता हुआ नया फ़ोन बनवा के ले जा सको भाई। देख सको आप कंडीशन, बिल्कुल नया फ्रेश बना दिया है।